नमस्कार, मैं हूं अंजलि और आप देख रहे हैं एबीटी न्यूज 24/7। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से। मानसबल झील से 2 नाबालिगों को बचाया गया। झीलों में शिकारा की सवारी से बचे ट्रैकिंग स्थगित करें। राज्य आपदा प्रतिक्रिया कोष ने रविवार को मध्य कश्मीर के गांदरबल जिले में मानसबल झील में फंसे 2 नाबालिग लड़कों को बचाया कि तेज हवाओं के बीच 2 नाबालिग झील में फंस गए थे। हालांकि त्वरित प्रतिक्रिया टीमों ने बचाव अभियान शुरू किया और दोनों को सुरक्षित स्थानों पर पहुंचाया। एक उचित तंत्र है जिसके माध्यम से बचाव अभियान चलाया जाता है। आज चूंकि तेज हवाएं चल रही थी, हमारी टीमों ने किसी भी अप्रिय घटना से बचने के लिए 2 नाबालिगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाया। इस बीच अधिकारियों ने मौसम परामर्श जारी किया, जिसमें लोगों से डल झील और अन्य जल निकायों में शिकारा की सवारी को स्थगित करने का आग्रह किया। इसमें कहा गया है कि पर्यटकों और ट्रैकर्स को अगले 36 से 48 घंटों के लिए ट्रैकिंग स्थगित करने की सलाह दी गई है। इसके अलावा किसानों को गरज और बिजली गिरने के कारण खुले खेतों में गतिविधि बंद करने की सलाह दी गई है। खबरों में अब तक लिए बस इतना ही। मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए एबीटी न्यूज 24/7।